आणि आमच्या नागपूर विभागातले जे जे काही महाराष्ट्र सरकारकडे जे कामं आम्ही प्रस्तावित करतो त्याचं बजेट केलं पाहिजे जिल्हास्तरीय अधिकाऱ्यांनी जर बजेट योग्य पद्धतीने केलं तर राज्य सरकार आपल्या बजेटमधनं नागपूर जिल्ह्याला निधी उपलब्ध करून देईल आणि म्हणून मी आज येणाऱ्या बजेट करता नागपूर जिल्ह्याची काय मागणी आहे नागपूर शहराची काय मागणी आहे याकरता जिल्हा परिषदेला आलो हो आहे सर अजून पालकमंत्री जाहीर झाले नाही केव्हापर्यंत पालकमंत्री जाहीर होतील फार जास्त वाट पाहायची गरज नाही आहे माननीय देवेंद्रजी देवेंद्र फडणवीस साहेबांचा तो मुख्यमंत्र्यांचा अधिकार आहे पण मला असं वाटतं की एक दोन दिवसामध्ये हा निर्णय नक्की होईल नागपूर जिल्ह्यामध्ये जात प्रमाणपत्र देण्यासंदर्भात दिरंगाई होता हिंगणा तालुक्यामध्ये शेषनगरमध्ये अनेक पारधी विद्यार्थिनी अशा आहेत की ते शिक्षण सोडण्याच्या मानसिकत पोहोचले कारण ग्रॅज्युएशन कम्प्लीट व्हायला आला मात्र दोन दोन वर्ष झाले अर्ज अनुभव कारवाई मी त्यांची आजच बैठक घेणार आहे आणि या बैठकीमध्ये अधिकाऱ्यांनी पारझी समाजावर जाणीवपूर्वक कास्ट सर्टिफिकेट देण्याकरता अन्याय केला असेल त्यावर निश्चित कारवाई करणार आहे कारवाई करणार आहे सर तत्कालीन कृषी मंत्री धनंजय मुंडे यांच्या कार्यकाळामध्ये कृषी विभागातले काही धोरण बदलवले आणि त्यावर आता हायकोर्टानं सरकारला जबाब देखील विचारलंय नाही उच्च न्यायालयामध्ये जेव्हा एखादी कुठली केस होते किंवा पिटिशन होते तेव्हा उच्च न्यायालय सरकारला जे काही बाबी विचारतात सरकार योग्य वेळी त्यात योग्य उत्तर देत असतं मैं वाट की सरकार या ठिकाणी जे कहीं धोरण बदल अल कि जे कई का काला की गरज अल सरकार तो उत्तर दे सर ये बताएं कि कल भारतीय जनता पार्टी और संघ की एक महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है मंत्रियों की किन विषयों पे होगी और संघ के तरफ से कौन रहेगा और सरकार के तरफ से क्या मुख्यमंत्री के साथ साथ कौन रहेगा हमारे विचार परिवार के सारे अधिकारी होते हैं जो आ, हम लोग जो आ, सरकार में चुन के आने के बाद हमारा दायित्व तो होता है कि आदिवासी विभागों में सामाजिक न्याय के विभागों में शैक्षणिक विभागों में ये सारे विषयों पर सरकार का जो भी प्रश्न है समाज के वो प्रश्नों को लेकर एक चर्चा होती रहती है हर तीन चार महीने में एक बार ऐसी चर्चा होती है तो ऐसे ही एक हमारे सारे मंत्रियों का परिचय होगा हमारे सारे मंत्रियों के विभाग में क्या क्या जनता के लिए कर सकते हैं समाज के लिए कर सकते हैं आखिरी आदमी के लिए कर सकते हैं या अभी भी सरकार पहुंची नहीं वहां सरकार कैसी पहुंचाई जाए इसके लिए भी एक निश्चित कार्यक्रम बनता है तो मुझे लगता है यह बहुत मार्गदर्शनपूर्ण बैठक होती है इसमें जो मार्गदर्शन मिलता है यह समाज के लिए और राष्ट्र के लिए हितकारक होता है सर विपक्ष कह रहा है कल एक एक, एक। ने पार बैठक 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 कारण महानगरपालिके स्थानीय स्वराज्य संस्थे निवरणुकी उद्या बैठकी का संबंध नहीं है सरकार आर आम्र परिचय त्या ठिकाणी पुढचे आम्ही जो मॅनिफेस्टो दिला होता जाहीरनामा दिला होता त्या जाहीरनाम्याबद्दलचा काय टाईम लाईन आहे काय कार्यक्रम आहे आमचे ही सारी चर्चा होतं आणि शेवटी या चर्चेचा अर्थ एकच आहे की आम्ही जी जनतेला वचन दिलं आहे ते वचनपूर्ती कशी करावी लवकरात लवकर व्हावी याकरता थोडी चर्चा होतं काय आदिवासी भागातले प्रश्न आहेत सामाजिक न्यायाचे प्रश्न आहेत याच्यावर चर्चा होतं मत ये बैठक समाजा करता है अपने महाराष्ट्र विकसित महाराष्ट्र करने के दृष्टि ने महत्व किया जो हमला हुआ है विपक्ष का ऐसा कहना है कि मुंबई सुरक्षित नहीं है ए, यहां तक कि जो सेलिब्रिटी है वो भी सुरक्षित नहीं है दूसरा सुधा एक प्रकार है देखिए कोई घटना को हम लोग जो होती है उसको सीरियसली करते हैं हमारे देवेंद्र जी ने कल तो कहा है कि इस प्रकार की जब घटना होती है हमारी सरकार कितनी जल्दी पहुंची है हमारे पुलिस कितनी जल्दी पहुंची है कितनी जल्दी हमने कॉग्नेशन लिया है हमने तो वो जिस प्रकार से हुआ था अंबानी जी के घर के सामने वैसी सरकार हमने देखी है हम सोचते हैं कि कोई भी घटना को कोई भी घटना से नहीं कंपेयर करना चाहिए बट महाराष्ट्र में मुंबई सुरक्षित है जितने भी मेट्रोपॉलिटन सिटी है देश में उसमें मुंबई अधिक सुरक्षित है मुंबई की पुलिस बहुत अलर्ट है हमारे महाराष्ट्र पुलिस भी अलर्ट है ऐसी घटना होने के बाद घटना जब होती है उसके बाद पुलिस कैसी एक्शन मोड में आती है इसको ज्यादा महत्व है तो मुझे लगता है हमारे मंत्री मुख्यमंत्री पूरे एक्शन मोड पे है और पूरी तरह से कार्रवाई कर रहे हैं हल्ला प्रकरण वो पाकिस्तान महासभा निशाना साधला है विष पेरनेकर संघटना काम करता अक्ति काम करता जातीवाद त्यांच्याकडनं होतो आम्ही कधी या घटनेला जातीवादी घटना समजली नाही या घटनेमध्ये जे काही आरोपी आहेत जे कुठल्या विचाराचे आहे याच्यावर आपल्याला सरकार काम करत आहे कुठल्या उद्देशाने गेलं आहे कुठलं उद्दिष्ट होतं हे येईल समोर पण असे वक्तत्व करून समाजामध्ये तेण निर्माण करणे आणि महाराष्ट्र अशांत करण्याचे यापूर्वी अनेक प्रकरण अनेक विषय झाले आहेत आणि अशा काही घट संघटना असे काही माणसं काम करतात ज्यांना महाराष्ट्र अशांत ठेवायचा आहे समाजामध्ये वातावरण बिघडवायचं आहे मैं कक्ष देता सवीस जाने वाला अभी चर्चा है मिलना चाहिए चर्चा नहीं मिलना चाहिए तारीख सवीस तारीखे आज है कोई पेच नहीं है भाई साहब कोई पेच नहीं है पूरे महाराष्ट्र का आकलन करना पड़ता है किसको का दिया जाए किसको का दिया जाए अलायंस की सरकार है अलायंस मत बनाने पड़ते हैं उनके कार्यकाल में तो बहुत लंबा दुकान था उनके कार्यकाल में कोई पालक मंत्री किसका कौन पालक मंत्री है कौन कहा है कोई ठिकाना नहीं था जहाँ पालक मंत्री वहां सरकार नहीं सरकार है तो पालक मंत्री नहीं दोनों है तो प्रशासन नहीं ऐसा काम चला है महाविकास आघाड़ी का तो हमारी सरकार जल्दी ही करेगी और ज्यादा देर नहीं लगेगा देवेंद्र जी आज कल भी निर्णय करेंगे नाही ज्या पद्धतीने आतापर्यंत कारवाई झाली आहे त्या पद्धतीची कारवाई फार मोठी आहे अनेक ज्या ठिकाणी गन लायसन होते त्या गन लायसनवरही त्या ठिकाणी कारवाई झाली आहे आणि पुढच्या काळातली असे गोळीबार करणारे लोक आता फार नाही आहेत मला वाटतं देवेंद्रजींनी त्याच्या पूर्ण दखल घेतली आहे निश्चित चर्चा कार्रवाई हुई सर ये बताएं कि कई जिला परिषद अभी भंग हुई है तो क्या महानगर पालिका जिला परिषद का चुनाव संयुक्त रूप से करेंगे क्योंकि एक तरफ वन नेशन वन इलेक्शन की बात की जा रही है तो महाराष्ट्र के जितने भी महानगर पालिका जिला परिषद उनका चुनाव क्या सरकार बीजेपी और आप लोग सोच रहे हैं एक साथ कराने के लिए देखिये ये सारा अधिकार राज्य चुनाव आयोग का है सरकार को जो वहां पर राज्य चुनाव आयोग को जो सपोर्ट करना चाहिए कि चुनाव लेने के लिए क्या क्या हमारे कलेक्टर्स हमारे सारे प्रशासन वो सारा तैयार है जब भी सुप्रीम कोर्ट का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद सारी तैयारी करेंगे मुझे राज्य चुनाव है तो करना ही पड़ेगा क्योंकि चुनाव तो लेना ही पड़ता है तो सुप्रीम कोर्ट के चुनाव सुप्रीम कोर्ट के रिजल्ट के लिए रुका हुआ है जैसा भी रिजल्ट आता है मुझे लगता है फिर थोड़ा बारहवीं की परीक्षा है दसवीं की परीक्षा है फिर आप, आपको एक थोड़ी थोड़ी गैप देनी पड़ती है तीनों नगर पालिका है महानगर पालिका है जिला पंचायत है लेकिन आ, हमारा सबका यह मानना है कि सुप्रीम कोर्ट का जैसा निकाल आ जाएगा तो राज्य चुनाव आयोग जो होगा वो तो राज्य चुनाव आयोग जल्दी ही थोड़ा इसमें टाइम में चुनाव करें